Hello everyone, welcome to Your Engineer. In today's lecture we will see about the gliding flight and what is the performance of aircraft in the case of gliding flight. Okay, so this is an aircraft. In gliding flight, so what happens? Suppose this is a particular horizontal line about center of gravity. Okay, I am writing it horizontal here. And then we already know that at particular center of gravity or aerodynamic center, in the case we do, we are not considering here anything like that. So at that point, the lift is perpendicular to the aircraft and the weight is always downwards. Okay. So, and drag is always perpendicular to the lift. Okay, so here weight is making a particular angle theta with the vertical. So I am again writing here, but thrust will be zero. So what happens is that thrust is zero in case of gliding flight. Why? Because this is a power of glide. Every time, whenever you take off, you require some power to take off in the air and to stay in the air. For cruise also, you don't want to disbalance your aircraft, so you must need some power. But for landing, what we need, we don't need any power because the gravity is already pulling it. And when we have a good balance, when we have a good particular stick moment, so we are already going to glide very properly without any power. तो हमें जब ग्लाइड करते हैं उस टाइम पे कोई पावर की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, ठीक है. थ्रस्ट जीरो रखते हैं, हम अपना इंजन ऑफ कर देते हैं और हम ग्लाइड कर जाते हैं. तो अगर हम इसके न्यूमेरिकल कॉन्सेप्ट पर जाएं कि हमें निकालना हो कि कितना एंगल का रिक्वायरमेंट होगा कि हम ग्लाइड कर जाएं. सेकंड, ये अगर हमें निकालना हो कि कितना रेंज कवर करेगा कोई पर्टिकुलर एयरक्राफ्ट अगर कितने हाइट पर ग्लाइड स्टार्ट किया है, तो चलो एक चीज देखते हैं. यहाँ से अगर हम वेक्टर का कॉन्सेप्ट देखें तो W cos theta इज इक्वल टू L. सो L इज इक्वल टू W cos theta. और W का जो sin theta कंपोनेंट आएगा वो D के कंपोनेंट में आएगा, तो D इक्वल टू W sin theta. ओके, व्हेन वी आर कंसिडरिंग हियर, सो वी विल गेट W sin theta अपॉन W cos theta इज इक्वल टू D बाई L. W and W are cancelled. We got that tan theta equal to D upon L, which means theta equal to tan inverse 1 upon L by D. Okay. Now what is L by D? L by D is aerodynamic property, which is also called aerodynamic efficiency. Okay. So L by D is aerodynamic efficiency, which depends clearly on the aircraft design. Okay? What are the design parameters? How much design lift coefficient we have taken? That will be related that how much lift we will get, how much surfaces are there, and what are the properties of surfaces, what is the paint, how much structure is taken, what are the viscous flow parameters we have taken. So all the design parameters reflects on lift and drag ratio. So if you have a height lift on drag ratio, if L by D is maximum, then theta is minimum. Theta is minimum. Okay, so in this case, what theta is called? Theta is always called equilibrium glide angle. Okay. If you prepare for gate exam, then also this theta is very much asked. Okay, or it can be required in some particular way. Maybe the question is somewhat twisted and you can be asked for theta. So this is the case. ठीक है, अगर मैं इस क्वेश्चन को बहुत ट्रिकी बनाना चाहूँ तो मैं पहले से आपको थीटा दे दूंगा. ठीक है, थीटा देने के बाद मैं आपको एक CLCD के बीच में जो रिलेशन होती है, दैट इज CD इक्वल टू CD नॉट प्लस CL स्क्वायर अपॉन पाई AR. ठीक है, इसी क्वेश्चन से मैं आपको कुछ ना कुछ क्वेश्चन निकलवाने की ट्राई करूंगा. तो ट्विस्ट कर सकते हैं हम ग्लाइड एंगल के बेसिस पे क्वेश्चंस को. अब अगर हमें ये चीज भी देखनी हो इसमें कि रेंज कितनी होगी किसी पर्टिकुलर एयरक्राफ्ट की, ओके, ग्लाइड करते वक्त, तो देखते हैं चलो वो भी चीज.
तो चलो एक चीज़ मानते हैं हम कि सपोज दैट ये पर्टिकुलर एक हाइट है और ये पर्टिकुलर एक डिस्टेंस है और एक एयरक्राफ्ट है जो यहाँ पर ग्लाइड कर रहा है। ओके, वी हैव टेकन एयरक्राफ्ट जिसका एंगल अभी हमने बताया था थीटा है वो, ठीक है। सो दिस इज थीटा एंगल, अगर थीटा एंगल पर ग्लाइड कर रहा है तो क्या चीज़ें होंगी। सपोज वो एयरक्राफ्ट आगे बढ़ के यहाँ तक की डिस्टेंस कवर कर रहा है तो सिंपल ट्रिग्नोमेट्री का मेथड्स लगते हैं यहाँ पे। और ये है, अगर मान लो इस हाइट को हम h कहते हैं और डिस्टेंस को हम r कहते हैं, ठीक है, तो व्हाट विल हैपन, यहाँ पर हम क्या चीज़ें चेंज करेंगे कि अगर हम tan थीटा निकालें, ठीक है, तो tan थीटा विल बी h अपॉन r, तो r विल बी इक्वल टू h अपॉन tan थीटा। tan थीटा की वैल्यू हमने पहले पढ़ रखी है, क्या चीज़ है, d बाई l, तो h बाई d बाई l विच विल बिकम एच इंटू एल बाई डी, ठीक है। तो ये फॉर्मूला आपका आ जाता है, ठीक है, ये चीज़ ग्लाइडिंग फ्लाइट में आती है, रेंज इक्वल टू हाइट इंटू एल बाई डी। एल बाई डी हमें पहले से पता है क्या चीज़ होती है, एरोडायनमिक एफिशिएंसी। तो जितनी ज़्यादा एरोडायनमिक एफिशिएंसी होगी उतना ज़्यादा रेंज होगा और उतना कम एंगल की रिक्वायरमेंट होगी आपको, ठीक है। तो फॉर आर मैक्स यू मस्ट नीड h इंटू एल बाई डी मैक्स, ठीक है। अगर लिफ्ट एंड ड्रैग की रेशियो आपका मैक्सिमम है तो उस केस में रेंज मैक्सिमम हो जाएगी, ठीक है, कि कितना रनवे लेंथ चाहिए। एक और कॉन्सेप्ट होता है, एक बार आप लोग ये चीज़ नोट कर लो, आप लोग चीज़ें देख लो, ठीक है। एक और कॉन्सेप्ट होता है कि अगर हमें इसको वेलोसिटी के रिस्पेक्ट में देखना हो कि कितनी वेलोसिटी रिक्वायरमेंट है और वेलोसिटी कब ज़्यादा होगी कब कम होगी, वेट के क्या कंसिडरेशंस होते हैं, तो अगर हम उसमें देखें तो हमारा जो मेन फार्मूला है विच इज़ जब हम अनएक्सेलरेटेड फ्लाइट लेते हैं, स्टीडी और इनकम्प्रेसिबल फ्लाइट, ठीक है, और अनएक्सेलरेटेड हो, उस केसेज में हम क्या लेंगे कि लिफ्ट को हम वेट मानते हैं, ठीक है। लिफ्ट इक्वल टू वेट विच इज़ हाफ रो वी स्क्वायर एस सी एल, ठीक है। तो ये चीज़, ये फार्मूला आता है आपका लिफ्ट का। सेम चीज़ आपका ड्रैग आता है, ड्रैग इक्वल टू W, ड्रैग इक्वल टू आपका होता है थ्रस्ट, तो उस केस में तो आपको ये जीरो हो जाएगा, ठीक है, पर हम ही फिलहाल लिफ्ट इक्वल टू वेट लेते हैं। तो यहाँ से क्या फॉर्मूला आएगा हमारे पास, अगर हम वेलोसिटी निकालना चाहें तो वेलोसिटी का फॉर्मूला आ जाएगा वी स्क्वायर इक्वल टू टू डब्ल्यू बाई रो एस सी एल, ठीक है। तो वी का फॉर्मूला आ जाएगा स्क्वायर रूट ऑफ टू डब्ल्यू अपॉन रो एस सी एल। इस चीज़ को हम थोड़ा और अच्छे से देखते हैं, तो अगर मैं इसको ऐसे लिखूं, v इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ टू टाइम्स w बाई एस इंटू वन अपॉन रो सी एल, तो जो w बाई एस है उसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं विंग लोडिंग। ओके, तो विंग लोडिंग कहते हैं w बाई एस को। अब एक चीज आप समझो, अगर w बाई एस ज्यादा है तो वेलोसिटी ज्यादा होगी, ठीक है। ये सिर्फ एक कहने की बातें हैं, वैसे ना तो वेट पर डिपेंड करता है ना तो किसी और चीज़ पर डिपेंड करता है वेलोसिटी। जो भी रेंज होती है, जो भी चीज़ें होती हैं, वो लिफ्ट और ड्रैग के रेशियो पर डिपेंड करती है। लेकिन हाँ, एक बात हम ये कह सकते हैं कि अगर वेट ज़्यादा होगा, ठीक है, किसी एयरक्राफ्ट का अगर वेट ज़्यादा होगा तो उसकी वेलोसिटी बहुत तेज़ आएगी ग्लाइड करने की, ठीक है। जैसे मान लो कोई हैवी एयरक्राफ्ट है और कोई लाइट एयरक्राफ्ट है, कोई बैलून है, हॉट एयर बैलून, तो हॉट एयर बैलून का कोई भी वेट नहीं होता कुछ खास, तो वो फ्लोट करता है ज़्यादातर एयरक्राफ्ट, ठीक है। किसी भी एयरक्राफ्ट अगर वेट कम है तो उसकी कैपेबिलिटी होती है फ्लोट करने की ज़्यादा, वो एयरक्राफ्ट जो है वो ग्राउंड पे बहुत तेज वेलोसिटी से नहीं आएगा। लेकिन अगर किसी का वेट ज़्यादा है तो वो बहुत तेज वेलोसिटी से आएगा। तो ये कॉन्सेप्ट आपका ग्लाइडिंग फ्लाइट का होता है। ग्लाइडिंग फ्लाइट में जो मेन कॉन्सेप्ट है वो तीन है, इक्विलिब्रियम ग्लाइड एंगल विच इज़ थीटा, रेंज ऑफ द ग्लाइड वो आपका आर, दूसरा वेलोसिटी का मेजरमेंट हम जब अगर करेंगे कितनी वेलोसिटी से कोई चीज़ ग्लाइड कर रही है तो वो चीज़ आपकी आएगी वेलोसिटी वाले फार्मूले से, ठीक है। तो ये आपकी टोटल ग्लाइडिंग फ्लाइट है। तो थैंक यू वेरी मच एंड सब्सक्राइब टू योर इंजीनियर एरोस्पेस इंजीनियरिंग। एंड हम एक कोर्स भी चला रहे हैं योर इंजीनियर के थ्रू विच इज़ क्रैक गेट एरोस्पेस इंजीनियरिंग इन 100 डेज, जिसके बारे में आपको जो इन्फॉर्मेशन है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप लोग जरूर ज्वाइन करिए उस पर्टिकुलर कोर्स को, जहाँ पर आपको पूरी गेट की प्रिपरेशन है एक पर्टिकुलर पैटर्न पर, ठीक है। तो थैंक यू वेरी मच।